الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون سورة المنافقون کی آخری تین آیات یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ تمہیں تمہارا مال اور اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کرے ومن یفعل ذلک اور جو یہ کرے گا فاولئک ھم الخاسرون یہی لوگ ہیں اصل خسارے والے۔ اس آیت پر کچھ تفصیل پچھلے درس میں گزر چکی کہ اولاد اور مال اللہ کی یاد سے بعض دفعہ انسان کو غافل کر دیتے ہیں، اور اللہ کی یاد کا مطلب کیا ہے؟ موقع پر اللہ یاد نہیں آتا، 24 گھنٹے تو اللہ کو یاد رکھنا ممکن نہیں ہے، یاد رکھنے کے جو مواقع ہوتے ہیں، گناہ کا موقع جس میں انسان کا دل گناہ کرنے کا چاہے، خواہش پوری کرنے کا دل چاہے، اس وقت اللہ یاد آ جائے اور اللہ کے خوف سے گناہ چھوڑ دے، اس یہ ہے حقیقی معنوں میں ذکر اللہ، اور اس کی بڑی فضیلت ہے احادیث میں۔ گناہ کا دل چاہے موقع بھی ہو پھر بھی نہ کرے، اور اس نہ کرنے میں اللہ کے خوف کے علاوہ کوئی بھی چیز نہ ہو، اس کی اتنی فضیلت ہے، اتنی فضیلت ہے، قرآن میں بھی احادیث میں بھی، انبیاء کے واقعات بھی ہیں، بزرگان دین کے واقعات بھی ہیں، بہت سے لوگوں کو مقام اور مرتبہ اسی وجہ سے ملا کہ انہیں گناہ کا موقع ملا اور ان کا دل بھی چاہا مگر انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس گناہ سے اجتناب کیا۔ یہ جی بات ہے قرآن مجید میں، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، فرمایا ہم نے انسان کو برائی کا راستہ بھی دکھایا اور تقوی کا راستہ بھی دکھایا۔ برائی کا ذکر پہلے ہے، تقوی کا ذکر بعد میں۔ قرآن تو فصیح و بلیغ کتاب ہے، اس میں کوئی چیز دائیں بائیں نہیں ہے، جو جس چیز کا موقع ہے اس کو اسی موقع پر بیان کیا جاتا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے یہاں برائی کا موقع پہلے اور تقوی کا موقع بعد میں، پہلے برائی کیوں؟ سوال سمجھ میں آ رہا ہے؟ انگلش میں تو ضرورت نہیں ہے ریپیٹ کرنے کی، علماء نے اس میں حکمت بیان کی ہے کہ متقی اس وقت تک بنا نہیں جا سکتا جب تک پہلے گناہ کا راستہ معلوم نہ ہو، گناہ کی طرف رغبت نہ ہو، اور پھر اللہ کے خوف سے اس گناہ کو چھوڑے۔ اس چھوڑنے کو تو تقویٰ کہا جاتا ہے۔ اگر اللہ نے گناہ کا راستہ دکھایا ہی نہ ہوتا، یعنی فطرت میں الہام ہی نہ ہوتا، برائی کی چاہت ہی نہ ہوتی، برائی پہ چلنے کا جذبہ ہی نہ ہوتا،
तो बुराई से बचने का सवाब भी नहीं होता। नहीं यारी बात समझ में। देखो बहुत सारी बुराइयां ऐसे हैं जिन्हें छोड़ने का दिल भी नहीं चाहता, और बहुत सारी बुराइयां ऐसी हैं जिन्हें छोड़ने का दिल चाहता है। हैं भी वो बुराई और दिल भी चाहता है कि ना करो। जहर पीना बुराई है या नहीं? बुरा काम है ना। तो क्या हम लोग जो जहर नहीं पीते सवाब मिल रहा है इस पे हमें? है भाई, नहीं मिल रहा। क्योंकि ये गुना ऐसा है जिसकी तरफ तबीयत माइल ही नहीं होती, इसलिए इससे बचने का सवाब भी नहीं है। मुत्तकी भी नहीं, वो शख्स मुत्तकी नहीं है जो खुदकुशी नहीं करता। जिसका खुदकुशी का दिल चाहे, उसे सुकून नजर आ रहा है खुदकुशी करने में, अल्लाह के खौफ से खुदकुशी ना करे और दुनिया की आजमाइशों को अल्लाह को राजी करने के लिए बर्दाश्त करे, इसको मुत्तकी कहेंगे। और जिसका दिल नहीं कर रहा, जैसे अल्लाह का फजल है हम लोग का दिल नहीं चाहता, अल्लाह करे कभी भी ना चाहे, तो जब खुदकुशी का जज्बा ही नहीं है तो खुदकुशी से बचने का जज्बा भी नहीं है। उसको बचना कहते नहीं है। बचता वो है जिसे मौका मिले, ख्वाहिश भी हो फिर बचे। दो शर्तें हैं, मौका और ख्वाहिश। बाज दफा गुनाह की ख्वाहिश होती है, मौका नहीं होता, तो उससे बचने का भी सवाब नहीं है। क्योंकि इसलिए सवाब इसलिए बच रहा है कि मौका ही नहीं है, कुदरत ही नहीं है। इसलिए कहते हैं जवानी में तोबा अल्लाह को ज्यादा पसंद है। एक आदमी जिना करना चाहता है, जिना के लिए उसे कोई फाहिशा औरत मिलती नहीं है, तो मौका ही नहीं मिल रहा। अब अगर ये जिना नहीं करता, लोगों से कहते हैं मैंने कभी जिंदगी में जिना नहीं किया, कोई तीर नहीं मारा, मौका ही नहीं मिला, सवाब भी नहीं मिलेगा। या मौका मिला मगर फाहिश ही नहीं है। जिना का मौका मिला, किसी फाहिशा औरत ने माज अल्लाह दावत दी, मगर इसकी जिस्मानी कुव्वत ही नहीं है, इसमें जिस्मानी मर्दमी कुव्वत के लिहाज से कमजोर है, कुदरत ही नहीं है, तो भी बचने पे सवाब नहीं मिलेगा। मिसाल के तौर पर कोई बूढ़ा आदमी है, ख्वाहिश ही नहीं हो रही उसकी, इसमें भी सवाब नहीं है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया पहले अल हमाहा फजू रहा, गुनाह की तरफ कदम पहले उठेंगे, लेकिन उन उठते हुए कदमों को ब्रेक लगाना, दिल चाह रहा है ब्रेक लगाना और अल्लाह के खौफ से रुक जाना, यह है असल अल्लाह का जिक्र और यह है तकवा। जिसका गुनाह की तरफ दिल माइल ना हो, उसको तकवे का सवाब भी नहीं मिलता। बहुत से लोग कहते हैं ना कि भाई नमाजी बन गए, दाढ़ियां भी रख ली, दीनदार बन गए, मगर बदनजरी का दिल चाहता है फिर भी। दिल बहुत चाहता है जब कोई हसीन जमील औरत गुजरती है, बड़ा दिल चाहता है उसे देखने का। इंटरनेट पे भी देखने का दिल चाहता है, कोई हसीन चेहरे, फिल्में और गाने, बड़ा दिल चाहता है। हालांकि हम तो इतने नेक बन गए, तो ये कोई ऐसा वजीफा हो कि दिल चाहना खत्म हो जाए। तो हमने अपने बड़ों से सुना है, वो ये कहते हैं कि दिल चाहना अगर खत्म हो गया तो बचने का सवाब भी खत्म हो जाएगा। तो ये अल्लाह ने इंसान के दिल में रगबत डाली है। बहुत से गुनाह ऐसे हैं जिनकी तरफ तबई मैलान होता है इंसान का, और वो अल्लाह ने डाला है, उसको निकाला नहीं जा सकता। हजरत यूसुफ अलैहि सलातु वस्सलाम को बादशाह की जौजा ने, कितनी हसीन होगी वो, बादशाह की बीवी है और दौलत मनसब भी, यूसुफ अलैहि सलाम को कमरे का दरवाजा बंद करके अपनी तरफ दावत दी। मौका भी है या नहीं है गुनाह का? दरवाजा बंद है, कोई केस करने वाला नहीं, इसलिए कि जो केस करती वो खुद दावत दे रही है। और हजरत यूसुफ अलैहि सलाम भरपूर जवान, कुरान कह रहा है वलकद हम्मत बिही वहम्मा बिहा, जैसे जुलेखा के दिल में रगबत पैदा हुई, यूसुफ के दिल में भी रगबत पैदा हुई। क्योंकि इंसान थे, मर्द थे, मर्द है तो दिल में रगबत तो पैदा होगी। लेकिन क्या फरमा रहे हैं, माज अल्लाह, अल्लाह की पना, इन्नहु रब्बी अहसना मसवाया, वो मेरा रब है जिसने मुझे इतना अच्छा ठिकाना दिया, कुएं से निकलवा के महल में लाके उसने मुझे रखा,
मैं उस रब की कैसे नाफरमानी कर सकता हूं। हजरत यूसुफ ने ये नहीं फरमाया कि मुझे नफरत है, मेरा दिल तो चाहता ही नहीं इन चीजों का, मुझे तो औरत की तरफ मैलान होता ही नहीं है। ये नहीं कहा कि तेरा दिल चाह रहा है, मेरा थोड़ी चाह रहा है भाई, तेरा दिल चाह रहा है ना गुनाह का, मेरा मूड नहीं है, मेरा दिल नहीं चाह रहा, ये नहीं कहा। बल्कि क्या फरमा रहे हैं, मैं ख्वाहिश कैसे पूरी कर लूं, उस रब की नाफरमानी हो जाएगी जिस रब ने मुझे यहां ठिकाना दिया, कुएं से निकाल के इतना बेहतरीन ठिकाना दिया। माज़ अल्लाह, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह बुरा काम है। तभी यूसुफ अलैहिस्सलाम यूसुफ बने। यहां सबर किया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, मौका भी था, गुनाह की एक तबीयी रगबत भी थी, इसके बावजूद अपनी ख्वाहिश को अल्लाह की रजा की खातिर कुर्बान कर दिया। कुरान ने कितने एहतमाम से हजरत यूसुफ के वाकये को बयान किया है, और उस बचने के एवज में जेल भी मिल गई। इल्जाम उन्हीं के ऊपर आया, जेल में चले गए, हम तवील मुद्दत तक के लिए जेल के अंदर, जेल की कोठरी में बंद पड़े रहे हैं। और उसके बाद जब रिहाई होती है तो फिर क्या कहते हैं, वमा उबर्री नफ्सी इन्न नफ्सल अम्मारतुम बिस्सू। बादशाह से कह रहे, मैं जो गुनाह से बचा हूं ये मेरा कमाल नहीं है, नफ्स का तो काम है गुनाह का हुक्म देना, इल्ला मा रहिम रब्बी, जिस पर मेरा रब रहम करे वो बच सकता है। तो भी अपना कमाल नहीं बता रहे, मैं और आप होते हम सारी दुनिया में चर्चा करते, तेरा तकवा का आलमी रिकॉर्ड कायम किया भाई, तेरे भाई ने मिलते तो क्या कहते, और तेरे भाई ने तकवा का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया, औरत ने दावत दी, सब कुछ कर सकता था, लेकिन तेरे भाई का चूंकि खानकाहों का मजा हुआ है ना, तेरे भाई के छोटे वो बड़े बड़े बुजुर्गों से ताल्लुक रहा है, 4 महीने लगे हुए हैं भाई, और बुजुर्गों से ताल्लुक मदरसों का फारिग ऐसे ही थोड़ी वरगला सकता है कोई। हमें लोग कहते हैं ना, हमें बेवकूफ बनाना, हमसे गुनाह करवाना बच्चों का काम थोड़ी है। तेरे भाई अल्लाह का शुक्र है आजमाइश में पूरा उतरा, बच निकला भाई। इतने बड़े पैगंबर इतनी बड़ी आजमाइश में निकले और क्या कह रहे हैं, इन नफ्स अल अम्मारतुम बिस्सू, नफ्स का काम है गुनाह की दावत देना, मेरा नफ्स भी वैसे ही है, नफ्स पे मामला छोड़ देता फिर तो गया था, इल्ला मा रहिम रब्बी, वो बच सकता है जिस पे मेरा रब रहम करे, मेरे रब ने उस वक्त मुझे रहम किया और मुझे गुनाह से बचा लिया। तो कितनी ये है, बच भी रहे हैं और निस्बत किसकी तरफ, अल्लाह की तरफ, इसको तकवा कहते हैं। समझ में आ रही है बात, अल्लाह अपने बंदों से ये चीज चाहते हैं, हम ये काम करने के अलावा बाकी सारी दुनिया के सारे काम करने के लिए तैयार हैं, दीन और मजहब के नाम पे, दीन और मजहब के नाम पे सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। जिस चीज को अल्लाह उसके रसूल ने गुनाह करार दे दिया, हराम करार दे दिया, उसमें अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं है। क्यों नहीं है, इसकी भी वजह बता दूं, कुरान में खुद बयान की है, अल्लाह ने इसकी वजह खुद बयान की है। वो वजह यह है कि इंसान मौत को भूल जाता है, मौत को भूल जाता है, वो समझता है आज जो मुझे गुनाह के असबाब मुयस्सर हैं, आज मैं ये जिना को, और इसको ज्यादा इसलिए मैं हाईलाइट करता हूं इसको ज्यादा, मैं इसलिए कि आज नौजवानों में ये गुनाह सबसे ज्यादा फैल रहा है, सबसे ज्यादा। जो जिना नहीं करता वो लड़कियों से बातें करके हराम लज्जत हासिल करता है, दोस्तियां लगाता है, वो कुछ नहीं तो कुछ मुलाकातें करना शुरू कर देते हैं। इफ्फत और पाकदामनी जिसका कुरान ने हुक्म दिया है वो क्या है, फरमाइल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फइन्नहुम गैरु मलूमीन क़द अफलहल मुमिनून अल्लज़ीनहुम फी सलातिहिम खाशिउन। फरमाया कामयाब हो गए मोमिनीन, कौन मोमिन, नमाज का जिक्र, ज़कात का जिक्र, और बड़ी सिफत क्या बयान की, वल्लज़ीनहुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, के उनकी ख्वाहिशात अपनी ज़ौजा के अलावा किसी से पूरी नहीं करते, वो अपनी ख्वाहिश हर औरत से हराम लज्जत हासिल करने को हराम समझते हैं। आज जो गैर शादीशुदा लोग हैं उनका तो कहना ही, वो कहते हैं हमारा तो टाइम लड़कियों से बात किए बगैर, दोस्तियां लगाए बगैर टाइम पास ही नहीं होता, गंदगी है। और शादीशुदा लोग उनके भी हालात देखें, दफ्तरों में जाके लड़कियों से फ्री होना,
आप देख लें किसी आदमी का फोन आ जाए ना तो दो मिनट बात करके बंद कर देंगे, किसी जवान लड़की का फोन आ जाए घंटों घंटों तूल देते हैं बातों को। मजे उड़ाओ मेरे भाई, उड़ाओ मजे। जो बेवकूफ आदमी है वो ऐसे लोगों को देखकर रश करता है कि यार बड़ी लड़कियां तुम्हारे पास आती हैं, बड़ी लड़कियां सेट की हुई हैं, बड़ी गपशप होती है, रश करता है। और जो अकलमंद है वो ऐसे लोगों को देख के तरस खाता है, तरस खाता है। तरस क्यों खाता है? इसलिए कि अकलमंद वो है जो अंजाम को देख के चलता है, अंजाम। बेवकूफ वो है जो अंजाम और नतीजे और रिजल्ट को नहीं देखता, नतीजे को नहीं देखता, इसका नतीजा क्या निकलने वाला है, वो मौजूदा हालत को देखता है। मौजूदा हालत को देख के खुश होना बड़ी बेवकूफी है। देखो इसकी मिसाल दूं, एक आदमी एग्जामिनेशन हॉल में बैठा है, बात समझ में आ रही है ना आप लोगों के? एग्जामिनेशन हॉल में बैठा है एक आदमी, आप भी बैठे हैं, आपके साथ एक और बैठा है, उसके साथ एक और बैठा है। वालिद साहब ने बड़ी मेहनत करके आपको एग्जामिनेशन हॉल में लाके बिठा दिया, एडमिशन दिया कॉलेज में, सब कुछ हो गला के खर्चा हुआ। अब बड़ी उम्मीदें वाबस्ता करके बैठे, मेरा बच्चा इम्तिहान में A1 ग्रेड से पास होगा, फिर यूं होगा, फिर यूं करूंगा, फिर ऐसे करूंगा। अब वो जो 3 घंटे आपको मिले हैं, एक आदमी वो है जो पर्चा हल करने में लगा हुआ है, ना किसी से बात करता है, ना चाय की तरफ, ना पान, ना गुटके की तरफ तवज्जो, ना पेप्सी, ना कोल्ड ड्रिंक, वो कह रहे सब हो जाएगा, अभी पेपर हल करो, जब ये पेपर में अच्छे नंबर आएंगे, जॉब अच्छी मिलेगी, तो फिर गुटके भी चलेंगे, पान भी चलेगा और बोतलें भी चलेंगी और शबाब कबाब की महफिलें भी होंगी, सब कुछ होगा, पैसा आ जाए पैसा। और अगर अभी 3 घंटे में पेपर हल नहीं किया तो जो बाहर जाने की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं होगी, वही गुटके का खोखा, पान का खोखा लेके बैठाऊंगा। तो पान से ज्यादा तरक्की नहीं कर सकता मैं, दुनिया की बात कर रहा हूं ना। अब मौका मिला इसको 3 घंटे का, ये पर्चा हल कर भी सकता है, ये नहीं कि पर्चा आता नहीं है इसको, आता है, कर सकता है, लेकिन कह रहे कौन टेंशन करे यार, बैठ के ऐसे लिखो और घंटा ऐसा करो, कोल्ड ड्रिंक पियो, उससे ऐसा कर, एग्जामिनर को 50 रुपए पकड़ा यार, जरा 2 गुटके ले आ जाके, 2 गुटके लेकर आया, 100 रुपए पकड़ा यार, जरा पान लेकर आ जा, फिर 2 बोतलें मंगवा रहा है, फिर तकिया मंगवा रहा है, फिर लेट रहा है वहां पे, इसकी जाहिरी हालत बड़ी अच्छी है, दूसरे लगे हुए हैं पसीनों में डूबे हुए और पेपर हल करने में लगे हुए, और ये देखने में कितना अच्छा लगेगा, 8 सारे मजे उड़ा रहा है, पैसे भी पी रहा है, पान भी, गुटखा भी, निस्वार भी, तंबाकू भी, और मुमकिन है गर्लफ्रेंड से फोन पे बातें भी कर रहा हो, इजी लोड भी करवा रहा हो, सब कुछ चल रहा है। अहमक और बेवकूफ इसकी हालत को देख के रश करेगा, काश मैं इसकी जगह होता, काश मैं ये पेपर की टेंशन में ना लगा होता, मैं भी बैठा होता यहां। और अकलमंद क्या कहेगा? भाई इसका अंजाम बहुत बुरा है, इसका अंजाम अच्छा नहीं है, 3 घंटे के बाद इससे ये सारी सहूलतें छीन ली जाएंगी, इसको बाहर निकाल दिया जाएगा, ये जो बैठा है ना तिपाई पे तकिया लगा के आराम से टांगे फैला के लेटा हुआ है, ये लेटा थोड़ी रहेगा यहां पे, 3 घंटे बाद एग्जामिनर आएगा, बोलेगा चलो बेटा यहां से बाहर निकल, चाहे मैं इतनी मुश्किल से मैंने इसमें सेटिंग की है यहां पे बैठने की, वो कहेगा भाई ये आपकी जगह नहीं है, ये गवर्नमेंट ने आपको इम्तिहान के लिए थोड़ी देर के लिए दी हुई थी, अब आपको यहां से निकलना पड़ेगा। और जब रिजल्ट छाया होगा, नतीजा आएगा, उसके बाद तो इसकी हालत देखने वाली होगी, दूसरा तरक्की करके आगे चला जाएगा और ये वहीं का वहीं रहेगा। तो दुनिया में सबसे बड़ी बदबख्ती ये है कि इंसान इस दुनिया को इम्तिहान गाह ना समझे, और वो ये समझे कि अल्लाह ने मुझे यहां मजों के लिए पैदा किया है। सबसे बड़ी भूल इंसान की ये है। कुरान में अल्लाह ने जगह जगह बयान फरमाया, हल अता अलल इंसानी हीनुम मिन अद्दहर लम यकुन शैअम मज़कूरा, फरमाया तुम पर तवील जमाना ऐसा आ चुका है तुम कुछ थे ही नहीं, इंसान था ही नहीं, मिट्टी भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। फरमाया पानी के एक गलीज कतरे से हमने तुम्हें बनाया है, एक पानी का ऐसा कतरा जिसमें ना आंख, ना नाक, ना दिल, ना दिमाग, ना जिगर, ना फेफड़े, ना गुर्दे, ना कलेजी, ना जबान, ना दांत, ना पलकें, ना नाखून, कुछ भी नहीं है। अकल हैरान है कि ये कैसे पैदा हो जाएगा। फरमाया हम थोड़े अरसे में उस पानी को मां के पेट में रखते हैं और उसमें आंख भी पैदा कर देते हैं, नाक भी पैदा कर देते हैं, दिल भी, दिमाग भी, जिगर भी। अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम, मां के बदन से तुम्हें दुनिया में लेकर आते हैं, बिल्कुल एक नई तखलीक में। और फरमाया फजालना नबतलीही, हम चाहते थे तुम्हें आजमाएं,
आजमाइश में हमने आंख भी दे दी, कान भी दे दिए, दिल भी, दिमाग भी, ये सारी चीजें दे दी ताकि तुम्हारी आजमाइश हो। लज्जतें हैं, इनमें पढ़कर अल्लाह को भूल जाते हो या इनमें रहते हुए अल्लाह को याद रखते हो। तो और बता दिया कि इस इम्तिहान गाह से तुम्हें निकाला जाएगा। तुम्हारे सामने बहुत सौ को निकाला, बहुत सौ को ऐसे निकालता है फरिश्ता आता है ना मौत का। आज तो इंटरनेट पर बहुत सारी सबक आमोश चीजें भी मिलती हैं। आप इंटरनेट पर सर्च करें नागहानी अमवात, गूगल तो सब कुछ बताता है ना सिवाय एक बात के, पता है ना, गूगल सब कुछ सर्च करके दे देता है सिवाय एक बात के, मेरा ख्याल भूल गए आप लोग, गूगल पे कुछ भी लिखे आ जाएगा, एक चीज नहीं आएगी। एक आदमी ने लिखा था, गूगल ने उसका जवाब बड़ा खतरनाक दिया। उसने लिखा बीवी को काबू करने का तरीका, गूगल पे लिखा, भाई हो सकता है ये भी कोई साइंसी तहकीक हो। तो जवाब आया कि भाई गूगल ने ये तरीका मैं आज तक दरियाफ्त नहीं कर सकता। तो बीवी को काबू करने के तरीके के अलावा गूगल पे कुछ भी लिखे आ जाएगा। तो उसमें आप जरा नागहानी अमवात लिखें, इंग्लिश में लिखें, एक्सीडेंटल जो अमवात हैं वो लिखें, तो पता चलेगा इंसान की एग्जामिनेशन हॉल में तो 3 घंटे का टाइम दिया जाता है ना, उसके बाद इज्जत एहतराम से भाई तशरीफ ले जाइए आप। एक दफा कहेगा आपने जा रहे हैं भाई आपसे कहा है ना मौली साहब आप तशरीफ ले जाएं बाहर, 2, 3, 4, 8 दफा में फिर धक्के दे के निकालेंगे। मौत का फरिश्ता एक दफा जो बोलता है ना वो पहला और आखिरी दफा बोलता है वो, कि अब आप इस दुनिया से तशरीफ, यही कहता है ना, अब आप यहां से तशरीफ ले जाइए, अब आप जितनी चाहे एड़ियां रगड़े, उसमें रिवर्स गियर नहीं है, रिवर्स रखा ही नहीं अल्लाह ने कि मैयत यहां से वहां चली गई, रिवर्स गियर लगा के वापस इस जहान में आ जाए। बोले भाई मैं जरा पहले चला गया था, बाद में जाके मुझे एहसास हुआ कि अभी मुनासिब नहीं था, अभी मुल्क के हालात अच्छे होने वाले हैं, करीब बिजली सस्ती हो जाएगी, गैस सस्ती हो जाएगी, पानी वाफर मकदार में मिलेगा, मैंने सोचा कि चलो वापस आ जाओ दुनिया में। कुरान मजीद में ये जो आयत हम आज पढ़ी है इसमें भी है और मकाम पर भी है, अल्लाह फरमाते हैं कि इस एग्जामिनेशन हॉल में जो तुम्हें टाइम दिया है इसमें ये इम्तिहान को कामयाब करने में लगा दो, क्योंकि अगर नहीं लगाया ना तो दुनिया के इम्तिहान गाह में थोड़ा टाइम मिल जाता है और अल्लाह के यहां जो इम्तिहान गाह है इसमें टाइम नहीं मिलेगा। ला यस्तखिरून साअतन वला यस्तकदिमून, एक सेकंड के करोड़वें हिस्से के लिए भी अल्लाह फरमाते हैं ना एक आगे हो सकते हो ना पीछे हो सकते हो। आप इंटरनेट पे सर्च करें, देखें यूट्यूब पे जाके, आपको ऐसी अमवात मिलेंगी, खिलाड़ी खेल रहा है खेलते खेलते जमीन पे गिर। आज मुझे किसी ने दिखाया जामिया में, किसी ने फेसबुक पे एक वीडियो डाली हुई थी, उसमें एक पहलवान जो कुछ ये जो होते हैं ना इनके रेसलिंग जो होती है, रेसलिंग में दूसरे पहलवान को पटकता है जमीन पे और खड़े होकर ऐसे ऐसे अपने बाजू दिखा रहा है तकब्बुर से, जानदार मैं इतना ताकतवर, ये कह रहा है और धड़ाम से गिरा और मर गया। अल्लाह ने दिखा दिया तू कितना ताकतवर है, वो डॉक्टर आगे उठा के उठ भी नहीं रहा, डॉक्टर उसको तो क्रेन आएगी उठाने के लिए, उठ भी नहीं रहा। तो ऐसे मौत आती है सेकंडों में। देखो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत इतने अजीब तरीके से हुई है, क्यों हुई है? सुलेमान अलैहिस्सलाम इतने बड़े बादशाह, हवाएं मुसखर, जिन्नात मुसखर, इतनी बड़ी बादशाहत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली है कि कुरान में है कि ना उनसे पहले किसी को मिली ना उनके बाद किसी को मिलेगी। इसलिए कि इंसान की हुकूमत इंसानों पर तो हो जाती है, अमरीका हवाई जहाज उड़ा रहा है मगर अभी तक अमरीका भी जिन्नात को काबू में नहीं ला सका, वरना तो मामला ही सारा सेटअप ही आउट हो जाता ना, जिन्नात को काबू में नहीं ला सका और ला भी नहीं सकते। वो अजीब बात है, हमारे यहां हर 2 टके के आमिल लोग होते हैं, वो कहते हैं 18,000 जिन मेरे कब्जे में है। तो मैं तो इनको चैलेंज करते रहता हूं, तुम किसी जिन से बोलो मेरा एक बाल सर का तोड़ के दिखा दे। मेरा तो चैलेंज इंटरनेट पे आमिलों के खिलाफ जाता है ना, आज तक कोई आमिल इंशाल्लाह ना कर सका और ना कर सकेगा, है होता ही नहीं कमबख्तों के पास, कुछ बैठ के बेवकूफ बनाते हैं, नफ्सियाती असर डालते हैं तो सामने वाला बेवकूफ बन जाता है, तो जो बन गया वो तो फिर नजर के धोके उसके साथ होते रहते हैं, क्या क्या करके दिखा देंगे, मटका तोड़ दिया उसमें सुइयां निकाल दी, अंडे में से सुइयां निकाल दी। तो ये सब शोबदेबाजियां होती हैं, होता होता कुछ भी नहीं है। चाहे आमिल तहज्जुद गुजार हो, नेक हो, परहेजगार हो, माथे पे मेहराब हो, कितना बड़ा हो, लेकिन मैंने आपको बता दिया वो, उसके बारे में मालूमात आपको पहले दे चुका हूं, मैं दोबारा रिपीट नहीं करता, सब ड्रामेबाजी होती है। तो सुलेमान अलैहि सलातु वस्सलाम जिन्नात ताबे, इतनी बड़ी बादशाहत, सब कुछ। सुलेमान अलैहि सलाम कुरान मजीद में आता है जिन्नात से तामीरात करवा रहे हैं, ये जो अहराम मिस्र है ना इतने बड़े बड़े,
ऐन मुमकिन है हजरत सुलेमान के तामीर करदा ये इमारत हो, क्योंकि ये सात अजाइब में से इसलिए एक अजूबा है कि साइंसदान इस पे हैरान हैं कि बगैर ईंटों के बगैर जोड़ के इतनी बड़ी बड़ी दीवारें उठा के पहाड़ों पे किस क्रेन के जरिए लेकर गए होंगे ये लोग। इसी वजह से तो दुनिया का अजूबा है। फिर उसमें कौन सा मटेरियल इस्तेमाल किया कि 4000 साल हो गए और वो खत्म नहीं हुई इमारत। हमारा सीमेंट कितनी जल्दी खराब हो जाता है। तो ऐन मुमकिन है ये वही जिन्नात की तामीर करदा इमारतें जिनका कुरान मजीद में जिक्र है। तो कुरान में आते हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी लाठी लेके बैठे हुए हैं और जिन्नात को सख्त मुश्किल में डाला हुआ है। मजदूरों की तरह जिन्नात काम कर रहे हैं सख्त मुश्किल में। इतना बड़ा बादशाह जो सेकंडों में जिसका तहत हवा में उड़ के आता है और पलक झपकने के बकदर उसका तहत जो है ना मलका सभा का तहत उठा के ले आते हैं अपनी अपनी महफिल में अपने दरबार में, ऐसे ताकत। लेकिन अल्लाह दुनिया को दिखाने के लिए कि इतना ताकतवर भी मौत के सामने आजिज है और मौत का उसका भी भरोसा नहीं है। कुरान में आता है बैठे हुए लाठी हाथ में जिन्नात की निगरानी कर रहे हैं, मौत का फरिश्ता आया रूह कब्ज करके ले गया ऐसे ही बैठे हुए। फलम्मा कज़ैना अलैहिल मौत, जब हमने सलमान के बारे में मौत का फैसला कर दिया। कुरान के अल्फाज हैं, कैसे अजीब अल्फाज हैं, फलम्मा कज़ैना, क्योंकि यहां अल्लाह अपनी जलालत को बयान कर रहा है, इसलिए अल्लाह ने हमने फैसला कर दिया। अपने लिए हम गलत इस्तेमाल कर रहे हैं कि सलमान था बादशाह लेकिन हमसे बड़ा बादशाह नहीं था। फलम्मा कज़ैना अलैहिल मौत, हमने जब सलमान पर मौत का फैसला कर दिया। मा दल्लहुम अला मौतिहि इल्ला दाब्बतुल अर्ज ताकुलु मिन साता, किसी को मौत का पता नहीं चला, किसी को मौत का पता नहीं चला, क्योंकि अंबिया का जिस्म दुनिया से रूह उनकी रूह जब जिस्म से निकलती है और मौत वाकई होती है तो अंबिया का जिस्म खराब नहीं होता, उन पर वही ताजगी रहती है। हजरत सुलेमान अलैहि सलाम इस ऐसे टेक लगा के बैठे थे कि इधर रूह कब्ज हुई, वो टेक इस तरह से थे कि कुछ सहारा लाठी पर था कुछ दीवार पे, तो वो जिस्म लुढ़का नहीं। अब क्या हुआ है कि बैठे बैठे जिन्नात यही देख रहे हैं कि भाई ये तो देख रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं, चेहरे पे ताजगी। जिन्नात लगे हुए हैं, कई दिन हो गए काम में लगे हुए हैं, बड़ी मुश्किल में। अल्लाह फरमाते हैं मौत का पता ऐसे चला, दाब्बतुल अर्ज ताकुलु मिन साता, दीमक ने लकड़ी को खाना शुरू किया, असा को। हजरत सलमान की असा को किसने खाना शुरू किया? दीमक ने। जब दीमक ने ज्यादा खा लिया तो वो लाठी पर जो टेक लगी हुई थी वो टेक बरकरार न रही और सुलेमान सलाम जमीन पर गिर गए। जैसे ही गिरे जिन्नात आए, भाई क्या हुआ, देखा ये तो है ही नहीं। अल्लाह फरमाते हैं अगर जिन्नात को पहले से इल्म होता कि इन पर मौत वाकई हो गई है, मा लबिथू फिल अज़ाबिल मुहीन, इतने जलील अजाब में इतनी सख्त मेहनत में वो कभी भी मुबतला न रहते। इसमें अल्लाह ने बता दिया कि जिन्नात को इल्म गैब, बोलो भाई, लेकिन लोग आमिलों की बात पर यकीन करते हैं, अल्लाह की बात पर यकीन नहीं करते। आमिलों के पास जाते हैं, हमारे घर चोरी की है, जरा अंतर मंतर कली कलंतर पढ़ के बताओ, चोर का नाम बता दो। आमिल बैठा होगा पानियों पे नाखूनों पे, थोड़ा सा यूं टोपी ड्रामे लगाएगा वो, फिर जिन्नात को हाजिर करे, हाजिरबाजी कुछ नहीं हो रहा, सब आपके दिमाग का तखयल हो रहा, आएगा बुलाएगा हमजाद हम शक्ल और पता नहीं मौत के लिए सब अजीब अजीब से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए हुए उसने अपने अंदर। फिर आके वो मुवक्किल से मैंने पूछा है, वो सत्तार भाई पे थोड़ा सा शुबा आ रहा है, या कलीम वो सलीम पान वाला है ना वो लग रहा है थोड़ा उस पर, आप खाम खामे सलीम पान वाले से बदगुमान हो गए। मेरे पास एक साहब आए, कहने लगे वो इस तरह बताते हैं। मैंने कहा ऐसा करना, जाके उसकी जेब से कुछ निकाल के ले आओ, चुपके से कोई माहिर चोर को लेके जाओ, जेब कुतरे को, जिसका काम ही यही हो, बट एक टेक्निकल तक। जेब कुतरे तो ऐसे माहिर होते हैं, आपको पता है ना, इतने माहिर होते हैं। हमारे एक दोस्त टावर सदर से टावर जाया करते थे, काफी पुरानी बात है, 10 साल पुरानी कम से कम होगी। सदर से टावर एक बस जाती है, पता नहीं 4L थी कौन थी, मैं नाम अभी भूल गया उसका, तो उसमें जेब कुतरे बहुत चढ़ते थे, रिकॉर्ड था कि सबसे ज्यादा जेबें इसमें कटती हैं। वो साथी थे पठान, बड़े बहादुर, उन्होंने कहा मैं जेब कुतरे को पकड़ूंगा। नया बटवा खरीदा उन्होंने, बेहतरीन, पैसे नहीं रखे उसमें, बटवा जेब में रखा ताकि बटवे की सूरत और हैत को देख के जेब कुतरे इसकी तरफ मुतवज्जे हों, पैसे नहीं रखे ताकि ऐसा ना वाकई में कोई काट कूट के ले जाए। और बार बार ना ऐसे जेब को यूं यूं हाथ लगा रहे हैं बार बार, ताकि जेब कुतरे समझे कि ये थे भी दाढ़ी वाले, जेब कुतरे समझे कि मौलवी साहब ने इसमें अच्छा खासा माल मसाला रखा हुआ है।
तभी मौली साहब को डर है कहीं जेब कुतरे ना निकाल लें, ऐसी ड्रामा ना ताकि जेब कुतरे आए और मैं नजर रखी अपनी जेब पे, जैसे ही आएगा मैं पकड़ लूंगा। अब जनाब कह रहे मैं खड़ा होकर ना वैसे यूं सफर कर रहा हूं बस में, ताकि जब कोई खड़े होकर सफर करता है तो जेब में हाथ डालना आसान होता है। कह रहे पूरे उसके साथ में पूरी तवज्जो के, ये वाकये बराह रास्त मुझे सुनाया उन्होंने। कह रहे मैंने कहा यार आज तो कोई आया ही नहीं, इतनी मैंने यूं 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 भी कर रहा हूं और ऐसे भी कर रहा हूं, जाओ आ रहा, और बिल आखिर मैं उतर गया, जेब में हाथ डाला बटवा नहीं है। जेब में हाथ डाला बटवा नहीं। कह रहे मैंने कहा मैं इस जेब कुतरे को पकड़ के बोलूं भाई तू मुझसे पैसे ले ले, इस महारत के पैसे ले ले, क्या तेरा कमाल है। और वो जेब कुतरा भी बाद में खाली बटवा देख के उसको कितना गुस्सा आया होगा कि इतनी महारत दिखाई लेकिन नतीजा ये निकला, वो इसको पैसे देने का सोच रहा होगा कि इसने मुझे बेवकूफ बनाया मैं इसको पैसे दूं। तो बाद दफा ऐसे भी होता है। तो ये आमिल लोग जो है ना, मैं कहता हूं कि जो नाखून पे चोर बताता है ना, नाखून पे देख के चोर बता दूंगा मैं, ये बता दूंगा मैं, यूं बता दूंगा, किसी ऐसे माहिर जेब कुतरे को ले जाओ और उसका बटवा निकालो किसी तरह आमिल का, और बोले तुझ में अगर दम है ना दम, तू ये बता कि तेरा बटवा किसने चोरी किया है। वो नहीं बता सकता क्योंकि इनके यहां अपनी खुद इतनी चोरियां, इनकी बीवियां चोर होती हैं, ये अपनी बीवी को नहीं पकड़ सकते। अक्सर चोर औरतें आमिलों से शादियां करती हैं पैसों की लालच में, ये इनको ये नहीं पता चलता कि ये सारा सामान घर का हमारी बीवी ने चोरी किया, ये दूसरे को कहां से जाके पकड़ेंगे मेरे भाई। तो बेवकूफ मत बनो इन आमिलों की बातों में आके, ये नजर के धोखे होते हैं, सुइयां अंडों से निकल रही हैं और ये हो रहा है, मटके टूट रहे। एक आमिल ने क्या किया, एक साहब के औलाद नहीं हो रही थी, ये मियां बीवी बड़े परेशान थे, इलाज भी करा लिया, तो किसी ने कहा फलां बाबा है उनके पास जाओ, ऐसा ताबीज वाबीज सब औलाद हो जाएगी इंशाल्लाह। दोनों बेचारे चले गए, इन मियां बीवी ने खुद ये वाकया सुनाया हमारे शेख को, उस्ताद को। कह रहे हम जब गए तो उसने पता नहीं क्या अमलियात की, अंधेरा कर दिया, खड़े हो जाओ, ये बलादियात की ज़बह पढ़ो, इजा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, ये सूरतें, अब इजा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा का बच्चों से क्या ताल्लुक है भाई, जलजले से तो कोई ताल्लुक बनता भी है, जलजला आएगा क़यामत में यूं होगा, लेकिन ऐसी नफ्सियाती असर डालने के लिए उनको एहसास हो हम कुछ कुछ हो रहा है भाई, ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा बलादियात की ज़बह, घोड़े दौड़ रहे हैं। तो वो 11-11 मरतबा ये पढ़वाई ये वो, फिर उसने कुछ अमलियात करे, कह रहे हमने देखा कि एक मटका हवा में उड़ता हुआ आया, जमीन पे धड़ाम करके टूटा है, गिरा है, और उसमें हमारे पुतले और उसमें सुइयां लगी हुई हैं। कह रहे हमने अपनी आंखों से देखा। तो आमिल ने कहा कि देखो ये तुम्हारे ऊपर जादू की अवतः किसी ने बंदिश कराई हुई थी, औलाद जो नहीं हो रही, बंदिश कराई हुई थी, ये सब निकाल लो खुल के खत्म, लाओ जी 1 लाख रुपए इससे लिए, 2 लाख रुपए उससे लिए, अभी चलो इंशाल्लाह होगी, फिर भी नहीं हुई औलाद उनके, और अगर हो भी जाती तो इसकी वजह से थोड़ी होती, वो तो वैसे ही कभी औलाद अल्लाह देते हैं तो हो ही जाती है। अब ये आमिल बाद में तौबा ताइब हो गई, इसको अल्लाह ने हिदायत दे दी होगी, वरना इन आमिलों को हिदायत नहीं मिलती, इतने लोगों को इन्होंने गुमराह किया होता है कि इनकी दिलों पर मोहर लग चुकी होती है। ये हमारे उस्ताद के पास आया, हमारे उस्ताद ने बोला कि तुम सही सही बताओ ये मटके मटके का ड्रामा होता क्या है। इसने कहा कुछ भी नहीं होता, हम जो बलादियात ज़बह और इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ये सब पढ़वाते हैं ना माहौल बनाने के लिए, उसमें ये जो सामने वाला है इसको मिसमरिज्म करते हैं, ये कुछ एकदम इसके दिमाग में बात बैठती है भाई, मैं थोड़ा ये खुद ब खुद डरना भी शुरू कर देते हैं कि कुछ हो रहा है, तो हम और थोड़ा सा पढ़ते हैं अंतर मंतर कली कल अंतर हो जा मंतर छू इस तरह करके, और वो पंडितों का कुछ कहावतें कुछ तावीज ये, तो ऐसा कि अब उसके दिमाग में जो डालोगे वो तैयार हो जाए, अब उसको तस्वुर दिखा दो मटका आगे टूटा वो लगेगा टूट गया है। तो हमारे उस्ताद ने कहा ये यहां करके दिखाओ, उसने कहा नहीं हो सकता, नामुमकिन है, आप पर ये चल नहीं सकता मेरा जादू, क्योंकि हकीकत में तो ना मटका है ना पुतला ना सुई ना टूटना कुछ भी नहीं है ना, दिमागी तखय्युर है, जो कमजोर दिमाग का आदमी होता है ना जो ये तसव्वुर करके बैठा है कि मेरे साथ होगा उसके साथ तो हो जाता है, और एक आदमी मजबूत ईमान वाला बोलेगा नहीं होगा, तू एक मटका तोड़ेगा मैं तेरे सर पर 4 मटके तोड़ के दिखा दूंगा, अब नहीं होगा कुछ। हमारे हजरत थे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह ताला, उनके दौर में एक देवबंदी आलिम थे, पीरो मुर्शिद भी थे, वो ज्यादा ही तसव्वुफ में कुछ आगे निकल गए या गुमराह हो गए, तो उन्होंने ऐसे ऐसी करामतों के दावे शुरू कर दिए गुमराही वाले, कि मैं ऐसा लग रहा था बस कुछ दिनों में इमाम मेहदी होने का ये हजरत दावा करने वाले। अच्छा उनसे करामतें भी जाहिर हो जाती थी,
तो हजरत ने हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को भी बुलाया, दूसरे उलमा को भी, उसके उन देवबंदी पीर थे लेकिन क्योंकि गुमराह हो गए थे तो उनके खिलाफ फतवा जारी किया कि ये गुमराह हो गए हैं, इनसे इस्लाही ताल्लुक कायम करना जायज नहीं है। और वो पीर साहब बड़ा बिफर गया हमारे हजरत के खिलाफ कि इन्होंने जनाब, वो नाम लेने में कोई हैज नहीं, हाजी उस्मान पुराने कोई पीर साहब थे, कोई हाजी उस्मान थे, अब तो वो सब वो दुनिया से चला भी गया, उसके मुरीदीन भी खत्म हो गए, उसने बड़ा गुमराही फैलाई हुई थी। तो हजरत ने फतवा दिया कि ये गुमराह आदमी है, इससे इस्लाही ताल्लुक कायम करना जायज नहीं है। अब दलाइल की दुनिया में तो जवाब था नहीं, उसने कहा मैं मुफ्ती रशीद अहमद साहब पे तवज्जो का असर डालूंगा और एक फुट जमीन से ऊपर उठा के दिखा दूंगा इनको, मुझे ऐसे ऐसा कमाल करके दिखाऊंगा। हमारे हजरत को पता चला, हजरत ने फरमाया उसको बुलाए यहां पे, उससे बोले तवज्जो डाले मेरे ऊपर, एक फुट क्या एक इंच मुझे हिला के दिखा दे, ठीक है ना, एक इंच हिला। और फरमाया कि उसको ये बता दो कि वो तो नहीं हिला सकता लेकिन मैं जब उस पर तवज्जो का असर डालूंगा तो दो फुट ऊपर उठाऊंगा उसको, वो एक फुट कह रहे मैं दो फुट। और फरमाया बिलफर्ज अगर तवज्जो से नहीं उठा वैसे पकड़ के उठा दूंगा, मकसद तो उठाना है ना ऊपर, मकसद तो हवा में मुअल्लक करना है। तो हजरत तो थे माशाल्लाह ताकतवर, बहुत सेहत अच्छी थी, पहलवानों से हजरत की लड़ाइयां हुई थी, कलाइयां तोड़ी हजरत ने फड्डों में, झगड़ों में, सही है ना, पहलवानों की। तो हजरत फरमाए हम तो फिर पेशानी से पकड़ के ऐसे उठा देंगे, मकसद ऊपर उठाना है, तवज्जो से नहीं हो रहा तो वैसे उठा दो, तो वो नहीं आया, भाग गया। तो ये मिसमरिज्म होता है, तवज्जो के असरात होते हैं, इनसे मुतासर ना हो तो कुछ भी नहीं होगा। तो मैं ये कर रहा था कि आज मुसलमान जो काम करने का है ना, करने का, गुनाहों से बचना, तहारत का एहतमाम करना, हुकूक अदा करना, इन कामों की तरफ नहीं आ रहा और दीन के नाम पे ये मुख्तलिफ सिलसिलों में चल पड़ा है। एक मेरे पास बहुत से लोगों के फोन आते हैं कि एक पीर साहब है, इस्लाही ताल्लुक भी है और रूहानी इलाज भी करते हैं, पूरी दुनिया में उनको रूहानी इलाज माना हुआ है, जहां भी जाते हैं रूहानी इलाज करते हैं। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा उनसे ताल्लुक ना रखें तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि वो रूहानी इलाज जो है ना, हकीम उल उम्मा भी तो करते थे रूहानी इलाज, जो आयत जहन में आती थी पढ़ के बता देते थे, तो यहां तक तो ठीक है, लेकिन इंटरनेट पे इश्तेहारात आ रहे हैं रूहानी इलाज को, ये जानते ही जानना क्या होता है रूहानी इलाज, ये हमारी इसका कौन कौन सा निसाब है, सिलेबस कौन सी यूनिवर्सिटी में ये पढ़ाया जाता है, आज तक इसका ना सर का पता ना पैर का पता, तो ना सर ना पाँव। रूहानी तो कुरान की आयतें तो असर करती हैं, वो तो कोई भी पढ़ के दम कर सकता है, जो ये कहते हैं ना आता है हमें, ये आता क्या होता है ये हमें नहीं पता, हमें कोई बता दे आज तक नहीं बता सका ये। तो मैं जल्दी से बात को खत्म करता हूं, कहीं और बात चली जाती है, आमिलों का मौजू ही ऐसा है असल में, लोग बचते नहीं हैं इनसे। तो इसकी असल वजह क्या है, गुनाह की असल वजह है, इंसान इस दुनिया को इम्तिहान गाह नहीं समझता, दुनिया को इम्तिहान गाह नहीं समझता। अल्लाह ने अगली आयत में बताया है कि देखो इसको एग्जामिनेशन हॉल समझो, और तुमने यहां अपनी ख्वाहिशात पे की कुर्बानी अगर दे दी, सारी ख्वाहिशात इससे बढ़कर अल्लाह तुम्हारी आगे पूरी करने वाला है, सारी ख्वाहिशात पूरी होंगी, सब कुछ मिलेगा, शराब भी है जन्नत में, कबाब भी है जन्नत में, और हूरे भी हैं जन्नत में, और जन्नत में दोस्तों की महफिलें भी हैं, और जन्नत में कुश्ती भी है, लड़ाई भी है, मजाक वाली लड़ाई जो जिसे दंगा मस्ती कहते हैं वो भी है जन्नत में। अल्लाह ने जन्नत में ख्वातीन के लिए शॉपिंग सेंटर भी पैदा किए हैं, हदीस में आता है, क्योंकि बाद लोग कहते हैं ना जब जन्नत में हम जाएंगे तो हर चीज तो बैठे बैठे पूरी हो जाएगी, इधर बटन दबाया जनाब वो भुना हुआ परिंदा सामने आ गया, इधर बटन दबाया जो चीज जिस चीज की ख्वाहिश हो फौरन, तो इससे तो जिंदगी का मजा किरकिरा हो जाता है ना। अब देखो एक है शिकार करके खाना और एक है बाजार से खरीद के खाना, बटेर बाजार में मिल रहे हैं वो भी वही बटेर होते हैं, लेकिन जंगल से शिकार करके खाओ उनका अपना लुत्फ होता ही नहीं होता। मेरे ख्याल आप लोग को नहीं पता बटेर होता क्या है, इसलिए समझ में नहीं आ रही बात। बटेर जो है ना एक छोटा सा मजेदार जानवर होता है परिंदे की तरह का, तो शिकार करने का अपना मजा है या नहीं। एक है मछली आप खरीद के खाएं, एक समंदर में शिकार करके खाएं, एक है आपको कोई चीज गिफ्ट में मिल गई, एक बाजार में जाके शॉपिंग करने का अपना मजा है, शॉपिंग करने का अपना मजा है, आपको नहीं पता ख्वातीन से पूछें, इतना मजा ख्वातीन को शॉपिंग में आता है ना, ये ले लूं वो खरीद लूं यू खरीद लूं यू खरीद, हालांकि जरूरत नहीं भी होती। अल्लाह इंसान की फितरत से वाकिफ है, अल्लाह ने खरीदारी की लज्जत बाजार भी जन्नत में कायम की है, फरमाया लकुम फीहा मा तश्तहिल अनफुस, जो चाहोगे मिलेगा, जो चाहोगे मिलेगा, फला तअलमु नफ्सुम मा उफ्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन,
अजीब आयत है, इसे पढ़ने में बड़ा लुत्फ और बड़ा मजा आता है। कुरान मजीद में क्या, देखिए कुरान मजीद आजमाइश की इंतहा को बयान करता है, मुश्किलात की इंतहा को बयान करता है और लज्जतों की इंतहा को बयान करता है उसके बदले में जो मिले। नमाज सबसे मुश्किल इबादत है और उन नमाजों में सबसे मुश्किल नमाज तहज्जुद की नमाज है। आम नमाजों में फजर सबसे मुश्किल और तहज्जुद उससे भी मुश्किल। अल्लाह ने ईमान वालों की एक सिफत बयान की है कि जो जन्नत के लालची हैं वो सिर्फ फर्ज नमाज पर इक्तिफा नहीं करते, जन्नत की लालच में वो रात की नींद भी कुर्बान कर देते हैं। और फरमाया तताजाफा जुनूबुहुम अनिल मवाजिअ, इनके पहलू इनके बिस्तरों से रात के वक्त अलग हो जाते हैं। देखो ये भी कह सकते थे उठ जाते हैं, लेकिन क्या शाइस्ता कलाम है, इनके पहलू इनके बिस्तरों से तताजाफा। ये भी अजीब, ये तीनों कलिमात में ना बड़ी अजीब बलागत है। अल्लाह यूं कहते हैं ना, ये रात को खड़े होकर इबादत करते हैं, इतना भी बताना तो ये चाह रहे हैं, लेकिन क्या फरमाया तताजाफा जुनूबुहुम, इनके पहलू जफा करते हैं। जफा किससे? मजाजे बिस्तर से जफा करते हैं। क्या मतलब? जब कोई चीज घर में जिस मकसद के लिए लाई जाती है उससे वफा यह है कि उसको उस मकसद में इस्तेमाल किया जाए। दोस्ती में वफा क्या है? कि दोस्ती के तकाजों को पूरा किया जाए। बिस्तर से वफा क्या है? उस पर आराम किया जाए। सोफे से वफा क्या है? बोलो भाई, उस पर बैठा जाए। वालदैन से वफा क्या है? इकराम किया जाए उनका। तो हर एक की वफा उसके हिसाब से होती है। अल्लाह फरमाते हैं ये लोग बिस्तरों से जफा करते हैं, जुल्म करते हैं बिस्तर के साथ। जफा जुल्म को कहते हैं ना। क्या मतलब? बिस्तर घर में लाया जाता है आराम के लिए, और आराम का असल वक्त रात होती है, और रात का आखिरी हिस्सा सबसे बेहतरीन वक्त है आराम का। दुनिया में बहुत से लोग दिन में सोते हैं रात में भी सोते हैं, बहुत से लोग दिन में नहीं सोते रात के इब्तदाई हिस्से में सो जाते हैं, और बहुत से सारा दिन जागते हैं रात को भी नहीं सोते, लेकिन आखिरी हिस्से में आके तो गुटखा पान खाने वाले भी सो ही जाते हैं। आखिरी हिस्सा जो है ना रात का, नहीं यारी बात सुन। देखो जितने बेरोजगार टेक्सटाइल मिल में जो लोग जॉब करते हैं ना, लड़के बाहर गटर के ढक्कनों पे बैठे हैं, ना बीवी ना बच्चे ना रोजगार, बैठ के सिगरेट पी रहे हैं, गुटखा खा रहे हैं, बातें देखा होगा आपने, अंडा मोड़ पे इधर उधर बैठे, हर जगह कुछ ना कुछ ऐसे लोग होते हैं, कोई घर बार नहीं, पुरसान हाल नहीं, फारिग तरीन लोग हैं, ना सुबह दफ्तर जाने के, रात को बैठे गपशप लगाते रहते, लगाते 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 लगाते, बेल आखिर रात का एक वक्त ऐसा आता है कि उनको भी ऊंग आना शुरू हो जाता है, अब तो सो ही जाओ जाके। तो 4 बजे 3 बजे 5 बजे का टाइम ऐसा है कि वो भी आके बिस्तर पे सो ही जाते हैं। तो वो वक्त ऐसा है कि उस वक्त बिस्तर को इस्तेमाल करने का सबसे बेहतरीन वक्त है। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, जो बिस्तर से वफा का सबसे बेहतरीन वक्त था, ईमान वाले उस वक्त बिस्तर को छोड़ देते हैं, इस छोड़ने को जफा से ताबीर किया अल्लाह ने। समझ में नहीं आ रही बात? क्या मतलब? बिस्तर खींच रहा है अपनी तरफ, लेकिन ये बिस्तर की इतनी कशिश से मुतासिर नहीं होते, जन्नत की कशिश इन्हें अपनी तरफ उससे भी ज्यादा खींच रही होती है। नहीं आ रही बात? उससे भी जन्नत, क्या जन्नत की नेमतों का तसव्वुर। साहिब हिदाया बड़े मशहूर फकीर, इनका बड़ा प्यारा शेर है, फरमाते हैं बिगैर القد تقتسم المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي تروم العزة ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللآلي। फरमाते हैं कि तू मेहनत के बगैर बुलंद मर्तबे हासिल करने की कोशिश करता है, कैसी अहमकाना बातें कर रहा है। ومن طلب العلا سهر الليالي, जो इज्जतों को चाहता है वो तो रातों को जागता है। और आगे कहते हैं तरूमुल इज्जा सुम्मा तनामुल लैलन, तू इज्जत का मुतलाशी भी है और फिर सारी रात सोता है। यगूसुल बहरा मन तलबल लआली, जिसको मोतियों की तलाश होती है वो समंदर की तह में गोते लगाता है। समंदर के किनारे पे मोती नहीं, समंदर के किनारे पे तो झाग मिलेगा, मोतियों के लिए समंदर की तह में गोते लगाने पड़ेंगे। तो इसी को कुरान मजीद बयान करता है ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मवाजिअ, इनके पहलू बिस्तरों से जुदा हो जाते हैं, जफा करते हैं। दूसरी बात जुनूब, पहलू जुदा हो जाते हैं। क्या मतलब? इनके जब लेटते हैं तो पहलू बिस्तर से लगे होते हैं। इसमें लेटने का तरीका भी बयान कर दिया कुरान ने, पहलू उसी का जुदा होगा ना
जिसका सोते हुए पहलू लगा होगा, जो यानी उल्टा लेटता है या बिल्कुल चित पड़ा हुआ होता है, जब वो उठेगा तो ऐसे जैसे कब्र से मुर्दा उठ रहा है, ऐसे ही उठेगा ना। वैसे कब्र में भी मुर्दे को लिटाने का तरीका है कि पहलू के बल लिटाया जाए, आजकल सीधा ही लिटा देते हैं उसको। मुर्दा कहेगा कि कम से कम क्यामत में उठने की पोजीशन तो सही होती है ना, ऐसे उठ रहा हूं मैं। उसको लिटाया को करवट के बल, किबले की तरफ उसका सीना हो। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, पहलू। इससे पता चला कि सोने का जो नेचुरल तरीका है, फितरी तरीका है, वो करवट के बल है, या तो दाएं करवट पे या बाएं करवट पे। उल्टा सोना ये बिल्कुल चित लेटना ये सेहत के लिए भी सही नहीं है और फितरत का फितरी तरीका भी नहीं। तो अल्लाह फरमाते हैं उस वक्त ये उठ के क्या करते हैं, यदउन रब्बहुम खौफन व तमअ, अपने रब को पुकारते हैं जहन्नम के खौफ से और जन्नत की लालच में। सारी दुनिया सो रही है, ये उठ के उस वक्त अल्लाह से जन्नत मांगते हैं। आगे अल्लाह ने जो बयान किया ना, जो मैं असल बताना चाह रहा था, फरमाया फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन। दुनिया इनको बेवकूफ समझती है, पागल समझती है कि भाई लोग फिल्में देख रहे हैं, लोग ड्रामे देख रहे हैं, गाने सुन रहे हैं, अय्याशियां कर रहे हैं, और ये रात को उठ के अल्लाह के सामने नजर व न्याज कर रहा है, सरदे में सर रगड़ रहा है, दुआएं मांग रहा है। अल्लाह फरमाते हैं वो बेवकूफ हैं जो अभी लज्जतों में हैं, उनकी लज्जत नजर आ रही है इसलिए लोग उनको अकलमंद समझते हैं, और किसी नफ्स को मालूम नहीं कि इनकी आंखों की ठंडक का कैसा सामान हमने छुपा के रखा हुआ है। छुपा के, ये छुपाने के लफ्ज में बड़ा मजा है, छुपाने के लफ्ज में। फरमाया किसी नफ्स को खबर नहीं है कि इसके लिए हमने आंखों की ठंडक का कैसा सामान उख़फ़ी, मख़फ़ी रख दिया है, छुपा दिया है। क्या मतलब, अगर छुपाया ना होता तो ये थोड़ी कर रहा होता, सारी दुनिया यही कर रही होती। दुनिया जो कर रही है वो नजर आ रहा है, छुपावा नहीं है। दुनिया फिल्में देख रही है, दुनिया लड़कियों से बातें कर रही है, दुनिया शराब पी रही है, दुनिया जिना कर रही है, इसलिए कि लज्जत का ये सामान उनको छुपावा नहीं है बल्कि नजर आ रहा है, इसलिए दुनिया इसके पीछे भाग रही है। और ये जिस चीज के पीछे भाग रहा है वो चीज छुपी हुई है। अब इंसान कहेगा ए अल्लाह ये तो छुपी हुई है, तो छुपी हुई चीज के पीछे मैं क्यों पागल हूं, मुझे तो जो मजे नजर आ रहे हैं मैं तो वो इख्तियार करूंगा। इसका अल्लाह ने जवाब दे दिया, फरमाया फला तअलमु नफ्सुन, छुपी हुई है मगर तुम्हें खबर नहीं कि वो आंखों की ठंडक का कैसा सामान है। अगर वो खबर हो जाए तो उसके छुपे हुए होने के बावजूद तुम उस छुपी हुई चीज के पीछे भागोगे और इस जाहिर पर लात मार दोगे। नहीं आ रही बात समझ में? वो छुपी हुई चीज वही है जिसको कुरान बार बार बयान करता है, बार बार बयान करता है, हूर मकसूरातुन फिल खियाम। फरमाया वो हूरे हैं जो खैमों के अंदर हमने छुपा दी हैं, कअन्नहुन्न बैज़ुन मकनून, छुपाए हुए सफेद अंडे जैसे होते हैं ना बगैर दाग के, ऐसे उन हूरों के चेहरे रोशन होंगे, ऐसी खूबसूरत हूरे, कासिरात तरफीन, शर्मो हया से निगाह को झुकाने वाली। आज कितनी हसीन जमील औरत से शादी हो जाए, लड़कों को थोड़े दिनों में शिकायत होती है, बीवी को कोई डांट लगाओ ना आगे से, वो भी आंखों में आंखें डाल के ईंट का जवाब पत्थर से देती है। कोई बात करो वही उसी उतना ही पावरफुल जवाब मिलेगा आगे से। जैसे एक औरत जो है ना पकोड़े मना बना के निकाल रही थी और खा भी रही थी, तो शोहर को गुस्सा है, सारे पकोड़े तो खुद ही खा जाएगी, तो आया कहने लगा अगर तू ये पकोड़े खाना खत्म कर दे वरना, तो उसने वो करछुली उठाई, बीवी ने कहा वरना क्या कर लेगा, उसने कहा वरना सबर करूंगा जैसे अब तक कर रहा हूं। तो अल्लाह ने हूर की सिफत क्या बयान की, कासिरात तरफ, निगाहों को झुकाने वाली, ईन, ईन आईना की जमाए, आईना उस औरत को कहते हैं जिसकी आंखें बड़ी होती हैं। देखो अल्लाह कैसा हुसन का नक्शा खींच रहे हैं, अल्लाह को पता है कि अंदर से सबकी यही ख्वाहिश है कि ऐसी होनी चाहिए बीवी, अंदर से, चाहे मौलवी साहब हो, मुफ्ती साहब हो, बुजुर्ग हो, तबलीगियों, खानकाहियों, बदनजरी के खिलाफ सुबह शाम बयानात कर रहे हो, लेकिन ख्वाहिश सबकी यही है, ऐसी खूबसूरत होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं बड़ी आंखों वाली होगी, बड़ी बड़ी पलकें होंगी, और हूर, हूर उस औरत को कहते हैं जिसकी आंखों की सफेद रंग इंतहाई सफेद और स्याही इंतहाई स्याह हो, ढक काली आंखें, काली पलकें और सफेदी उनमें एकदम सफेद होगी। और अल्लाह ने कुरान मजीद में जन्नत की हूर का नक्शा खींचा, फरमाया वकवाइबा अतराबा, भरपूर जवान होंगी, मोहब्बत करने वाली होंगी, और बहुत सारे का अन्नहुन्नल याकूत वल मरजान, फरमाया याकूत और मरजान के पत्थरों की, ये सिर्फ तशबीहात हैं,
क्योंकि हकीकत बयान करना इस दुनिया में हमारे लिए मुमकिन नहीं है। तशबीह उस जैसी होगी, यूं होगी, वैसी होगी, वैसी होगी, तशबीहात दी जा रही है, क्योंकि दुनिया में उसकी कोई मिसाल है ही नहीं कि कहा जाए ये हो, ये है, ऐसी है। वो एक मौलवी साहब का, अगर आप इजाजत दें तो लतीफा सुना दूं, एक मौलवी साहब थे महल्ले की किसी खातून पे आशिक, वो किसी की बेगम थी, तो एक दिन जन्नत की हूर का नक्शा खींचा उन्होंने कि जन्नत की हूर ऐसी होगी, वैसी होगी, ऐसी, कह रहे समझ में नहीं आ रहा, फलां की बीवी को जाके देख लो वैसी होगी। जोश में आ गए, यकीन नहीं आता, उसको जाके देख लो वैसी होगी। लोगों ने पकड़ लिया, मौली साहब क्या कर रहे थे। तो अल्लाह ने क्या नक्शा खींचा, कअन्नहुन्नल याकूत, अल्लाह ने कहा कि यकीन नहीं आता, याकूत मरजान के पत्थरों को देख लो, पत्थरों को देख लो कैसे शफाफ होते हैं। तो हदीस में आता है, एक दफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशबीह दी, फरमाया जन्नत की जो हूर होगी, सही हदीस है बुखारी की, उस हूर की पिंडली इतनी शफाफ होगी कि उस पिंडली के अंदर जो गूदा है ना हड्डियों के अंदर, वो गूदा बाहर से झलकता होगा, नजर आता होगा, ये खाल में शफाफियत है, चमकदार। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, जन्नत की हूर इंसान भी है और इतनी ट्रांसपेरेंट, इतनी शफाफ कि उसमें पिंडलियों का गूदा नजर आ रहा है, ये कैसे मुमकिन है कि है इंसान। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें नहीं पता कि जे याकूत और मरजान के मोती में कोई धागा हो वो बाहर से नजर आता है, क्या तुम्हें नहीं पता। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, कअन्नहुन्नल याकूत वल मरजान, कि वो याकूत और मरजान की तरह है। याकूत और मरजान में जब इसकी मिसालें मिलती हैं तो जन्नत है, मुश्को अंबर से उनको बनाया गया। और ख्वातीन परेशान होती हैं, भाई ये तो सारे मर्दों के लिए फजाइल हैं, ये तो मर्दों के लिए फजाइल हैं, हमें क्या मिलेगा भाई, हमें क्या मिलेगा। तो याद रखो, ये जो इतनी खूबसूरत औरतों की तरफ तबीयत है ना, ये मर्दों की फितरत है, औरतों की नहीं है। समझ में आ रही है बात, औरतों को ये हुस्नो जमाल में, मर्दों के हुस्नो जमाल में ज्यादा रगबत नहीं होती, औरतों को मर्द के जो है ना, मर्द होने में ज्यादा रगबत होती, आदमी होना चाहिए मर्द, आवाज में गरज हो, चाल मजबूत हो, औरत उसके जो इस मर्दाना वजाहत से मुतासिर होती है, जैसे बबर शेर है ना, शेर तो शेरनियां जो शेर के अकदे निकाह में रहती हैं, उसके बबर होने की वजह से रहती हैं। ये फितरत अल्लाह ने बनाई है, इसलिए उलमा ने लिखा है कि जन्नत में औरतों के शौहर एक ही होगा, एक से ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि शौहर बमंजिल हाकिम के होता है, हाकिमों की तादाद ज्यादा होना में रियाया की जिल्लत है। औरत इसी पे खुश होती है, मेरा शौहर एक ही हो, लेकिन वो हो शौहर। तो अल्लाह ताला जन्नत में मर्द को ऐसी मर्दानगी देंगे, 40 मर्दों के बराबर हदीस में आता है, जन्नत के एक मर्द की कुव्वत होगी, उसमें मर्दाना वजह। आज तो बेचारे मर्द कैसे हो जा रहे हैं, आवाज ऐसी, एक वो खातून थी ना, गुलुकारा थी अमरीका की, नहीं गुलुकार था अमरीका का, गुलुकार आपको पता है थोड़े से जनाने टाइप के होते हैं, तो वो गुलुकार था, सुर्खी पाउडर मॉडर भी लगाया करता था, आजकल जैसे फैशन फंकारों में भी आ गया है। तो वो जो है ना, उसकी शादी, उस पर लड़कियां बड़ी मरती थी कि भाई हमें भी, हमसे शादी हो जाए। तो एक लड़की से उसने पैगाम भेजा और शादी हो गई, सब लड़कियों ने कहा बड़ी खुशकिस्मत है, इतने बड़े गुलुकार से इसकी शादी हुई है, तो बड़ी खुशकिस्मत औरत है, इतने बड़े गुलुकार शोहरत याफ्ता। उस खातून ने एक महीने बाद ही उससे तलाक ले ली, नहीं रहना इसके साथ। और लड़कियों ने कहा भाई इसके तो ये खुशकिस्मत औरत हो, तुम्हें इसका निकाह नसीब हुआ। उसने कहा बात यह है कि मुझे चाहिए था आदमी मर्द, जितने देर मेकअप में मैं लगाती हूं ना शीशे के सामने, इतनी देर यही बैठता है, जितने देर सुर्खी पाउडर में मुझे लगता है। खवातीन को कहीं तैयार, कहीं ले जाना हो ना, पुलिस बुलवानी पड़ती है घर से निकालने के लिए, तैयार होने में कितना टाइम लगाती हैं, एक घंटा डेढ़ घंटा, भाई बस हो गए तैयार, अब दावत में जाना है, बुला रहे हैं, इंतजार हो रहा है, मैयत में जाने में भी तैयार हो रही है, अच्छा मैयत में जाने में भी एक एक घंटा तैयार होने में लग रहा है। तो चलो वो तो खातून है, औरत है, उसकी फितरत है, मर्द अगर एक घंटा तैयार होने में लगा है, शीशे के सामने बैठा है, कभी यूं बना रहा है, कभी यूं मांग बना के, कभी तौलिए से यूं कर रहा है, कभी क्रीम लगा रहा है, तो बताओ बीवी को अच्छा लगेगा वो। बीवी की फितरत अगर बदल गई है तो एक अलग बात है, लेकिन आम हालात में
तो वो जो अमरीकी खातून थी वो कह रही मुझे ये इसलिए अच्छा नहीं लगता जितनी देर मेकअप में मुझे लगती है, इतनी देर ही मेकअप में कमबख्त को लगती है, मुझे आदमी से शादी करनी थी, अपनी जैसी खातून से मैंने शादी कर ली है, ये तो ऐसा लग रहा है। तो अल्लाह ताला ने औरत को जो शोहर देंगे ना वहां पे एक ही होगा, लेकिन वो शोहर में ऐसी जलाल और इतना हुस्न होगा, खूबसूरती होगी, जमाल होगा कि औरत को अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत होगी। हालांकि उसके शोहर की दर्जनों बीवियां होंगी, लेकिन उन सोकरों में बुग़्ज़ो अदावत नहीं होगा, मोहब्बत होगी और उन्हें अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत होगी। हदीस में आता है हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से किसी खातून ने पूछा कि क्या जन्नत में जो औरतें जाएंगी दुनिया से, अल्लाह ने जन्नत की औरतों का तो हुस्न व जमाल बयान किया हूरों का जो पैदा ही वहीं पे हुई, तो ये जो औरतें यहां से जाएंगी इनका हुसन ज्यादा होगा या हूरों का ज्यादा होगा? हजरत आयशा ने फरमाया दुनिया की औरत जो जाएगी ना कैसी बदसूरत क्यों ना हो, लेकिन अल्लाह उसको वहां हुस्न व जमाल हूरों से ज्यादा देंगे। तो उन्होंने पूछा ऐसा क्यों मुमकिन है? फरमाया इसलिए कि उसको जन्नत फ्री में मिली है, मुफ्त में मिली है हूर को, और इसने रोजे रखे हैं, शोहर की इताअत की है, गर्मियों में रोजे बर्दाश्त किए, नमाज पढ़ी, इसको मुआवजे में मिलेगी। तो ये कैसे मुमकिन है कि जिसको कुर्बानियों के बदले में मिल रही है उसको कुछ ना मिले, और जिसको ग्रेवी में मिल रही है फ्री में मिल रही है, जो प्लेट के पैसे दे रहे हैं ना निहारी के उसको निहारी मिल नहीं रही, और जो आके ग्रेवियां खा रहा है होटल में फ्री में उसको होटल वाला ग्रेवियां बांटता फिर रहा है, ये दुनिया में नहीं होता तो आखिरत में कैसे होगा? तो इसलिए खवातीन जब हूरों के तस्करे सुना करें तो परेशान ना हुआ करें, भाई ये तो सारा मर्दों के हिसाब में जा रहा है, तो मर्दों को शौक इस किस्म के हैं इसलिए अल्लाह ने उनके लिए रखा है। खवातीन के अपने शौक हैं, उनको ये वाले शौक नहीं होते, उनके अपने शौक हैं, तो अल्लाह ने उनके वो शौक पूरे किए हैं, बाजार है उनके लिए, और अल्लाह ने खाने पीने के खवातीन को, ये तो खवातीन को ये डर होता है कि हमने खा लिया तो मोटे ना हो जाएं और जिस्म बेडौल ना हो जाए, डाइटिंग करती हैं, वरना अगर खाने से मोटी ना होती तो फिर खवातीन सोच लो कितना खाती तो खाने पीने में वो जायदादें खा जाती हैं, पेट नहीं भरता, इतनी चटोरी होती है खवातीन, चटनी और देखो कैसी चटोरे और होता है ना चाट मसाला, ऐसी चीजें खवातीन को पसंद होती हैं। तो अल्लाह ने खाने पीने की तमाम लज्जतें जैसे मर्दों के लिए जन्नत में रखी हैं, खवातीन के लिए भी रखी हैं, और उससे ना मोटापा आएगा ना जिस्म बेडोल होगा। साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह जन्नत में जब इतनी लज्जत की चीजें खाएंगे तो कजाए हाजत होगी क्या होगा? फरमाया नहीं, जन्नत कजाए हाजत और बदबू की जगह नहीं है। फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जन्नती खा पी के सैर हो जाएंगे ना तो एक डकार आएगी, खुशबूदार डकार। अल्लाह को ये ताकत है कि जैसे वो खाने को कजाए हाजत की नजासत में तब्दील कर देता है, वो खाने को खुशबू में तब्दील करके हजम कर दे, एक डकार आएगी, मुंह से एक गैस खारिज होगी खुशबूदार, जिससे वो सब खाना हजम हो जाएगा। यकीन ना आए तो अल्लाह के इन तसर्रुफात को दुनिया में देख लिया जाए। मिट्टी में देखो कि एक चीज को दफन किया जाता है, मिट्टी खत्म करके खा जाती है। आम की गुठली को जमीन में दफन करोगे, आम के दरख्त में तब्दील कर देगी। मिट्टी से अल्लाह इतने काम ले रहा है, जैसे चाहता है तसर्रुफ कर लेता है। तो अल्लाह को यह भी ताकत और कुदरत है कि जो कुछ जन्नत में खाया जाएगा पेट में जाके, अल्लाह उसको फुजला बनाने के बजाय किसी खुशबूदार चीज में तब्दील कर देंगे। लेकिन बार बार कुरान कह रहा है ला नसब, थकावट नहीं है जन्नत में, ला लगवुन फीहा वला तअसीम, कोई गुनाह की बुरी बात नहीं है, फोहश बात नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। यतनाज़ऊना फीहा, आपस में लड़ाइयां भी होंगी, बस ये बात करके अपनी बात खत्म करता हूं, लड़ाइयां भी होंगी आपस में, दंगा मस्ती भी होगी। कुरान में आता है कि जब शराब के प्याले लेकर आएंगे ना बच्चे, खूबसूरत बच्चे, अल्लाह ने जन्नत में खिदमत के लिए बच्चे रखे हैं, हालांकि जन्नत में खिदमत की जरूरत, बोलो भाई, नहीं। ये बच्चे औरतों को भी दिए जाएंगे, छोटे छोटे खूबसूरत बच्चे होंगे, मर्दों को भी दिए जाएंगे खिदमत के लिए। और जन्नत में इतने ज्यादा अल्लाह ने पैदा किए बच्चे, खूबसूरत बच्चे, इतने ज्यादा और इतने खूबसूरत, जिनसे काम लिया जाएगा, ये ले आओ वो ले आओ, जैसे होता है ना होटल में वो छोटे जरा सवा जा जल्दी से दो चाय लेकर आ, वो छोटा ऐसा होता है कि वो खुद दूध पत्ती लग रहा होता है शक्ल से, हम कहते ना ज्यादा दो दूध पत्ती ला ला के बेचारा दूध पत्ती ही बन। मैंने एक बच्चे को देखा, सर मुंडावा, 7-8 साल का बच्चा होगा, होटल में काम कर करके बेचारे का हाल बुरा किया, सर मुंडावा उसका। तो मैंने कहा ये क्या हुआ? उन्होंने कहा गर्मी बहुत है, हमने खुद इसका ऑर्डर पे सर मुंडवाया बकायदा, काम में सुस्ती कर रहा है। अगले दिन मैंने देखा उसके सर पे दूध पत्ती का इतना बड़ा निशान, चाय का पूरा ठप्पा लगा हुआ है। मैंने कहा ये क्या कह रहे हैं? वो चाय लेके जा रहे थे, हम गलती से इसके सर पे गिर गई, इतना बड़ा ठप्पा बन गया बेचारे के सर पे। तो
यहां के मुलाजमीन का ये हाल है। जन्नत में अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद में होंगे और बहुत खूबसूरत होंगे जो खिदमत करेंगे। इनकी खूबसूरती कैसी होगी, इसकी अल्लाह ने बड़ी प्यारी तशबीह दी है। फरमाया इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअम मनसूरा, जब तुम उन खादिमों को बच्चों को देखोगे तुम्हें ऐसा लगेगा जैसे तस्बीह का दाना टूटता है ना, खूबसूरत उसमें मोती होते हैं, तो वो मोती कैसे बिखरते हैं कसरत, ऐसे चमकीले मोती जन्नत में बिखरे हुए हैं। लुलुअम मनसूरा, बिखरे हुए मोती, तस्बीह जब टूटती है ना खूबसूरत दानों वाली, कैसे उछल उछल के गिरती है और कैसे फैल जाती है चमकते चमकदार मोती, ऐसे चमकदार मोती तुम्हें बिखरे हुए नजर आएंगे, हालांकि वो मोती नहीं होंगे, वो खूबसूरत बच्चे होंगे जो खिदमत के लिए रखे होंगे। तो खिदमत क्यों, इसलिए कि खिदमत लेने का और काम लेने का मजा भी अलग है। कितने लोग हैं घर में जाते हैं, कूलर करीब है, उठ के पानी पी सकते हैं, लेकिन नहीं जाएंगे, टांगे फैला के ऑर्डर करेंगे पानी लेकर, और ये कर वो कर, तो थोड़ा सा दिमाग को सुकून मिलता है दूसरों को परेशान करके ना, उनको दूसरों को परेशान करके, जिनको यहां मिल रहा है उनको वहां नहीं मिलेगा, और जो यहां खुद कर लेते हैं ना ज्यादा रोब रोब नहीं जमाते, उनको अल्लाह ने ये लज्जतें वहां दी। मन ताज्जल विषयिन कबल अवानी ही रोकब बिहरमानी ही वक्त अवानी ही, जो वक्त से पहले किसी चीज को तलब करता है फिर वक्त पर उसको वो चीज नहीं दी जाती, महरूम कर दिया जाता है उसको। हदीस में आता जो यहां सोना पहनेगा जन्नत में नहीं पहन सकता, वो आज सोने के लॉकेट पहन रहा है मर्द और सोने की अंगूठियां पहन रहे हैं मर्द, हराम है मर्द पर सोना पहनना, नबी ने फरमा दिया यहां पहनोगे वहां नहीं पहन सकते, वहां नहीं मिलेगा। तो मेरे भाई ये है, ये सारा इम्तिहान गाह है जिसमें हमें बिठाया गया है और बताए थोड़ा सा सब्र कर लो, नजर झुका लो, जिना से बच लो, और ये अफीफ और पाक दामन बन जाओ, यकीन कर लो कि तुम्हारी ख्वाहिश सिर्फ तुम्हारी जौजा के लिए है, इसके अलावा किसी के, समझो ये दुनिया की औरतें अजनबी मेरे लिए, ये अजनबी हैं, ये मेरे लिए पैदा ही नहीं किया अल्लाह ने इनको, ये मेरे लिए है ही नहीं, ये मेरी आजमाइश के लिए है, बस ये दिमाग में तसव्वुर बिठा ले इंसान तो, और समझे कि ये मेरी ख्वाहिश अल्लाह आखिरत में पूरी कर देगा और ज्यादा अच्छा अच्छी तरह से पूरी हो जाएगी। सब्र कर लिया तो ये सब कुछ मिलेगा। अगली आयत फिर रह गई, वक्त काफी ज्यादा हो गया, मैं इंशाल्लाह तर्जमा करूंगा अगले हफ्ते, उस पर दर्ज दूंगा, उसमें यही है कि ये सब कुछ कर लो वरना जब मौत का वक्त आएगा तो फिर तुम कहोगे अखिरनी इला अजल, ए अल्लाह थोड़ी सी मोहलत दे दे, थोड़ा सा दुनिया में अब मैं आजमाइशें झीलूंगा, मैं रोजे भी रखूंगा, ये भी करूंगा, वो भी करूंगा। अल्लाह ने फरमाया वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, जब किसी की मौत का वक्त आता है हरगिज अल्लाह उसे वक्त नहीं देता। फिरौन की मौत का वक्त आया था, फिरौन ने क्या कहा था, आमंतु, मैं ईमान लाया, अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, उस रब पर जिस जो बनी इसराइल का रब है। अल्लाह ने क्या फरमाया, आल आना, अब ला रहा है, अब कबूल नहीं होगा, तो गर्क हो रहा है, अब तो मौत देख ली अपनी आंखों से, अब नहीं होगा। तो मेरे भाई खुशकिस्मत इंसान वो है जो मौत से पहले पहले आ जाए, और ये अय्याशियों को हराम अय्या हलाल रख, हलाल जायज है, हलाल पे पाबंदी नहीं है, हलाल पैसों से हलाल चीजें इस्तेमाल करो कोई मसला नहीं है, हराम की तरफ ना जाओ, बस यही आजमाइश है। अल्लाह हम सबको इस आजमाइश में पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए। किसी ने मसला पूछा ऑफिस में क्रिश्चियन और हिंदू वर्कर्स के साथ खाना पीना कैसा है, जायज है, लेकिन वो थोड़ा सा तहारत वहारत का मसला आता है, ये लोग बार दफा इस्तिंजा किया तो हाथ नहीं धोए, इन्होंने ऐसे ही आके बैठ गए, तो तबीयी तौर पर इंसान को कराहत आती है, बार दफा पता नहीं हाथ साफ हैं या नहीं है, हमारे मजहब में तो ये सख्तियां हैं ना कि हाथ धो खाने से पहले और ये वो, तो इनके यहां तो नहीं है, तो तभी तौर पर किसी को कराहत आती हो, अलग बर्तन में खाए तो भी ठीक है। मैं किसी खातून ने कहा कि मैं उम्रे पे जा रही हूं, बराए मेहरबानी अहराम के अहकाम बता दें, अहराम बांध दिए तो फिर अभी वक्त भी काफी ज्यादा हो गए, फिर इंशाल्लाह इसको किसी और वक्त में बताऊंगा, इसके अहकाम भी काफी तवील हैं, अहराम के मसाइल भी लंबे हैं, वक्त नहीं है। ठीक है, दुआ फरमाए अल्लाह ताला जो कुछ हमने कहा सुना अल्लाह हम सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك نستغفرك ونتوب اليك